हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारी आज की हिंदी की क्लास में। आज हम पढ़ेंगे हिंदी पाठ्य पुस्तक 1 का अध्याय 2, आ की मात्रा वाले शब्द। तो बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं आ की मात्रा वाले शब्द। तो चलिए पढ़ते हैं। चित्रों को देखकर बताइए कौन है हम। Look at the pictures and tell who we are. ये है चित्र आम का, तो इसे हम लिखते हैं ऐसे आ प्लस आ की मात्रा जो कि एक लाइन होती है प्लस म, ये लिखा ऐसे जाता है आम। ये चित्र है घास का और इसे हम कैसे लिखते हैं घ प्लस आ की मात्रा प्लस सा, तो ये बनता है घास। ये है तबला, तो त प्लस ब प्लस ल प्लस आ की मात्रा, तो ये बनता है तबला। तो ऐसे ही हमने देखा कैसे हम आ की मात्रा का जो है प्रयोग करते हैं। केवल पठन हेतु, ओनली फॉर रीडिंग। तो चलिए हम ऐसे शब्दों को पढ़ते हैं जिनमें आ की मात्रा लगती है, जैसे दावत, ताला, चादर, सागर, कान, राम, माला, बाहर, काम, चावल, काला, गागर, पान, भाला। तो बच्चों, ये सारे शब्द थे जिनमें कि आ की मात्रा का प्रयोग होता है। चलिए, श्रुत लेख, डिक्टेशन। तो बच्चों, यहाँ पे कुछ डॉट्स दे रखे हैं जिनको मिला के एक शब्द बनेगा। तो आइए इन डॉट्स को मिलाते हैं। तो देखिए क्या बना डॉट्स को मिला के, काम। ये क्या बना, राजा। माला, आम, बारह। तो बच्चों, हमने देखा किस तरह से हमने डॉट्स को मिलाया और उन डॉट्स को मिलाने के बाद एक शब्द जो है बना। तो इसी तरह से आपको ये जो दो नीचे लाइंस दे रखी हैं, इनमें जो डॉट्स बने हुए हैं उनको मिलाना है। राजन इधर आ, राजन कम हियर। तो चलिए बच्चों, पढ़ते हैं आ की मात्रा वाले शब्दों से कुछ वाक्य। राजन इधर आ, माता का कहना मान, माता का आदर कर, भगवान का भजन कर, अपना थाल उठाकर साफ कर, झटपट खाना खा, खाना खाकर बाजार जा, बाजार जाकर लाल लाल टमाटर और आम ला। राघव पाठशाला जा, वापस आकर खाना और गाजर का हलवा खा, अपना काम कर, राघव गाय का चारा ला, आकाश पर काला बादल छाया, राजा घर आ, बाहर मत जा। तो बच्चों, इस तरह हमने देखा किस तरह जो है हम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में भी इसी तरह आ मात्रा की शब्द वालों का प्रयोग करते हैं और वाक्यों का प्रयोग करते हैं। अभ्यास, एक्सरसाइज। जरा बोलिए स्पीकिंग स्किल्स, यानी कि हमें
प्रश्नों का उत्तर बोलकर देना है। प्रश्न 1, दी गई आ की मात्रा वाली कविता को बोलकर पढ़िए। रीड अलाउड द पोएम विद द वोवेल आ। तो हमें ये एक पोएम दे रखी है जिसमें कि आ की मात्रा के शब्दों का प्रयोग हुआ है और हम इसे जोर से पढ़ेंगे। सावन आया, आसमान पर बादल छाया, काला काला बादल आया, छम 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 जल बरसाया। तो इस तरह आप भी इस पोएम को लाउड पढ़ेंगे और एहसास करेंगे कि आ शब्दों का यहाँ पे प्रयोग हुआ है। जरा लिखिए राइटिंग स्किल, यानी कि अब हमें लिखकर उत्तर देने होंगे। प्रश्न 2, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। तो बच्चों यहाँ पे कुछ चित्र दे रखे हैं और साथ में कुछ विकल्प यानी कि ऑप्शंस दे रखे हैं। तो जो चित्र का सही नाम है हमें उस पे टिक यानी कि सही का चिन्ह लगाना है। क, तो बच्चों ये चित्र है एक राजा का। तो देखते हैं सही नाम कहाँ है। मामा, राजा, बाजा। तो सही नाम है राजा। ख, ये है एक छाता। ताला, छाता, चादर। तो सही विकल्प है छाता। ग, ये है एक गाजर। टमाटर, बाजा, गाजर। तो सही विकल्प है हमारा गाजर। प्रश्न 3, दिए गए चित्रों को देखकर आ की मात्रा वाले वर्ण भरिए। Look at the given pictures and fill in the vowel with the आ। तो बच्चों यहाँ पे कुछ चित्र दे रखे हैं और साथ में कुछ अक्षर भी दे रखे हैं। हमें इन चित्रों के जो है नाम बताने हैं और उन नामों को यहाँ पे पूरा भी करना है। कैसे? आ वाली मात्रा को भर के। तो जैसे ये है अनार, तो यहाँ पे आ दे रखा है, हम लिखेंगे न प्लस आ की मात्रा ऐसे और ये बना अनार। ये चित्र है राजा का, तो रा लिखा हुआ है, हम लिखेंगे जा प्लस आ की मात्रा, तो ये बन गया राजा। ये चित्र है अखबार का, तो अ और ख दे रखा है, हम लिखेंगे बा प्लस आ की मात्रा अखबार। ये चित्र है सारस का, तो हम यहाँ पे लिखेंगे स प्लस आ की मात्रा और रस लिखा हुआ है और ये बना मिलाकर सारस। प्रश्न 4, शब्द बनाइए, फॉर्म वर्ड्स। तो बच्चों यहाँ पे एक अक्षर दे रखा है हमें माँ, जिसके साथ हमें एक और अक्षर मिला के एक शब्द का निर्माण करना है। तो जैसे कि क ना के साथ मिलाया तो बना नाम, तो धा के साथ मिला के बनेगा ये धाम। ख दा के साथ ल को मिलाया तो बना दाल, और चा के साथ मिलाएंगे ल को तो बनेगा चाल। ग ता के साथ ला को मिलाएंगे तो बनेगा ताला, और माँ के साथ ला को मिलाएंगे तो बनेगा माला। घ खा के साथ ना को मिलाएंगे तो बनेगा खाना, और गा के साथ ना को मिलाएंगे तो बनेगा गाना। प्रश्न 5, दिए गए चित्रों को देखकर वाक्यों में आ की मात्रा लगाइए। Add the vowels a to the sentences based on the given pictures। तो बच्चों यहाँ पे जो है हमें कुछ पिक्चर्स दे रखी हैं और साथ में कुछ वाक्य यानी कि सेंटेंसेस दे रखे हैं जिन्हें हमें आ की मात्रा लगाकर पूरा करना है। जैसे क, ये पिक्चर है कि एक लड़का जो है स्कूल जा रहा है और इसका सेंटेंस है राघव
विद्यालय जा। तो ये अधूरा है, इस पे हम लगाएंगे आ की मात्रा, जैसे राघव विद्यालय जा। तो ऐसे ही ये सेंटेंस हुआ पूरा। अब हम दूसरी पिक्चर देखेंगे। तो ये है दादाजी का आदर कर। तो इसमें भी हम आ की मात्रा जोड़ेंगे। दादाजी का आदर कर। तो इस तरह ये हुआ पूरा सेंटेंस। जरा दिमाग लगाइए, ब्रेनस्टॉर्मिंग एक्टिविटी। प्रश्न 6, चित्रों को देखकर चिड़ियाघर में पाए जाने वाले 6 जानवरों के नाम लिखिए। Look at the pictures and write the names of 6 animals found in a zoo. तो बच्चों, यहाँ पे आप एक चित्र देख रहे हैं जहाँ पे बहुत सारे जानवर हैं। तो हमें किन्हीं 6 जानवरों के नाम जो हैं यहाँ पे लिखने हैं। तो हमें दिखा जिराफ, और हमें क्या दिखा? हाथी, और भालू, शेर, बंदर, और पांडा, तो ये रहे 6 जानवरों के नाम। जरा रंग भरिए आर्ट इंटीग्रेटेड एक्टिविटी। तो बच्चों, ये एक एक्टिविटी है। प्रश्न 7, चित्रों को देखकर रंग भरिए, कलर द पिक्चर्स बेस्ड ऑन द गिवन इंस्ट्रक्शंस। तो बच्चों, यहाँ पे चित्र दे रखे हैं जैसे कि टमाटर और छाता, और इन पे जो रंग भरे हुए हैं यानी कि कलर्स भरे हुए हैं, वही आपको यहाँ पे इन चित्रों पे भरने हैं। तो बच्चों, इसी के साथ आपका ये पाठ हुआ पूरा। मिलते हैं अगली क्लास में।